नमस्कार सभी दर्शकों का हमारा YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आज हमारे पास एक छोटा सा एम्पलीफायर मशीन आई है। ये 55 वाट की ये एम्पलीफायर है और इसमें क्या फॉल्ट है चलिए हम आप सबको चेक करके दिखाते हैं। क्योंकि दोस्तों एम्पलीफायर मशीन पर हम पावर दे करके रखे हैं और यहाँ देख सकते हैं मोबाइल पर हमारे MP3 सॉन्ग जो है दोस्तों वो भी बज रही है। लेकिन इसमें क्या फॉल्ट है वो आप सबको हम दिखा लेते हैं दोस्तों। उसके बाद हम इस तरह की फॉल्ट को रिपेयर करना सिखाएंगे आप सभी को। तो दोस्तों छोटी सी निवेदन है, वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर अच्छी लगे आप सभी को तो ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए हम सबसे पहले एम्पलीफायर मशीन को आप सबको हम साउंड सुनाते हैं। जैसे कि दोस्तों हम एम्पलीफायर मशीन पर आप सबको हम साउंड सुनाएं दोस्तों। साउंड इसमें दोस्तों क्लीन साउंड नहीं आ रही है, फटी फटी सी आवाज़ आ रही है और कोई भी वर्ड जो है दोस्तों सॉन्ग इसमें अच्छी नहीं सुनाई दे रही है। तो दोस्तों क्लियरिटी इसमें ख़राबी है जिसकी वजह से ये एम्पलीफायर मशीन को हमें रिपेयर करना है। तो दोस्तों चलिए हम अगर फटी फटी आवाज़ आती है तो दोस्तों किस तरह से हम इसकी रिपेयरिंग करेंगे। तो दोस्तों जैसे कि आप सबको हम दिखाएंगे एम्पलीफायर पर मशीन पर जो है दोस्तों अगर फटी फटी साउंड आती है तो दोस्तों बिल्कुल आप इजीली तरीके से रिपेयर कर सकेंगे। सबसे पहले दोस्तों आप वॉल्यूम को चेक कर लेंगे। जितने भी वॉल्यूम है दोस्तों यहाँ लगी हुई सभी वॉल्यूम को सबसे पहले चेक कर लेना। जैसे कि हम वॉल्यूम को दोस्तों हम चेक करके देख चुके हैं। यहाँ देख सकते हैं इसमें साउंड जो है दोस्तों बिल्कुल ख़राब साउंड आ रही है। साउंड अधिक दे रही है लेकिन दोस्तों इसमें क्लियर साउंड नहीं आ रही है। तो दोस्तों इसके लिए हमें क्या चेक करना है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ जो ट्रांजिस्टर लगी हुई है इस सबको एक एक करके बारीकी से चेक करके देखना है सबसे पहले। तो चलिए हम फटाफट आप सबको हम चेक करके दिखाते हैं। अगर एम्पलीफायर मशीन पर दोस्तों यहाँ ट्रांजिस्टर अगर ख़राबी है तो ट्रांजिस्टर को हम जो दोस्तों इसमें हम चेंज करेंगे और चेंज करने के बाद दोस्तों हम आप सबको फिर से हम बजा के दिखाएंगे। और अगर दोस्तों यहाँ से हमारी प्रॉब्लम नहीं है तो किस जगह हमें चेक करना है चलिए वो भी हम बताएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो मल्टीमीटर के द्वारा हम सबसे पहले ट्रांजिस्टर को चेक करेंगे। तो जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं ट्रांजिस्टर की एक एक प्रोब को हम हटाने के बाद दोस्तों हम इसको चेक कर पाए हैं। जैसे कि यहाँ देख सकते हैं एक प्रोब हम हटाने के बाद इसमें हम शॉर्टिंग चेक किए तो इसमें एक भी ट्रांजिस्टर हमारी ख़राब नहीं है। सभी पर हमारी जो है दोस्तों अच्छा खासा रीडिंग शो हो रही है सभी मॉसफेट ट्रांजिस्टर पर। तो हम ट्रांजिस्टर की प्रोब को सभी को हम फिर से दोबारा सोल्डरिंग कर देंगे। और इसकी जो फॉल्ट है दोस्तों कहीं इस बोर्ड से है। चलिए हम यहाँ भी चेक करके आप सबको दिखाते हैं। और दोस्तों जैसे कि फॉल्ट जहीं भी है दोस्तों हम आज क्लियरली आप सबको रेडी करके ज़रूर दिखाएंगे। वीडियो को किसी भी पार्ट को स्किप नहीं कीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों जो हम प्रॉप एक एक प्रॉप को हम यहाँ से हम वायर सबको हम जैसे डिस्कनेक्ट कर दिए उसी तरह हम फिर से सोल्डरिंग कर देंगे सभी ट्रांजिस्टर को। और चलिए इस मदरबोर्ड पर हम दिखाएंगे कहाँ से फॉल्ट है। तो सभी ट्रांजिस्टर पर हम एक एक प्रॉप की हम कनेक्शन कर चुके हैं। अब जैसे कि दोस्तों मदरबोर्ड पर हमें एक फॉल्ट देखने को मिला है और अधिकतर दोस्तों हमें यहाँ से भी फॉल्ट हो सकती है। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ 10K या 100K का एक प्रीसेट लगा हुआ रहता है जो कि हमारी साउंड को क्लीन करने में अच्छा खासा इन्फॉर्मेशन मिलता है इससे। तो हम क्या करेंगे दोस्तों एक बार हम इस प्रीसेट को ही हम चेंज करके एक बार दोबारा हम देखेंगे। क्योंकि इससे भी फॉल्ट बहुत सारे मशीन पर हमें देखने को मिला है। क्योंकि 250 वाट का एक एम्पलीफायर मशीन पर हमें केवल ये 10K का ये प्रीसेट हम चेंज करने से ही हमारी साउंड जो है दोस्तों अच्छा खासा क्लीन हो चुकी थी। तो हम क्यों ना दोस्तों हम इसको चेंज करते। चलिए हम इसमें हम यहाँ लगा हुआ है दोस्तों 4700 ओम्स का ये प्रीसेट रेजिस्टेंस लगा हुआ है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों प्रीसेट को हम 10K या 100K लगा करके इसमें हम चेक करके एक बार हम देखते हैं। चलिए देख सकते हैं दोस्तों सर्किट बोर्ड से हम ये प्रीसेट को हम बाहर निकाल चुके हैं। और इसकी जो नंबर है दोस्तों आप सबको हम दिखाने की कोशिश करते हैं। दोस्तों 470 ओम्स का ये प्रीसेट है।
लेकिन दोस्तों हम इस जगह जो है दोस्तों 10K का ही हम प्रीसेट लगा करके एक बार हम चेक करके देखेंगे। तो चलिए हम फटाफट दोस्तों यहाँ से हम प्रीसेट को ओपन कर चुके हैं। अब इसकी जगह हम 10K का प्रीसेट हम निकालते हैं और देखते हैं दोस्तों हमारे पास है कि नहीं। तो जैसे कि हमारे पास ये 103 का प्रीसेट है दोस्तों, लेकिन इसका वैल्यू जो है दोस्तों 10K का ही है। तो चलिए हम इसे फटाफट सेट करते हैं और एक बार हम चेक करके देखते हैं इससे हमारी काम बनती है या नहीं। तो देख सकते हैं सर्किट बोर्ड पर हम 103 का एक प्रीसेट लगा चुके हैं। देख सकते हैं इसकी नंबर बिल्कुल क्लियरली हम लगा चुके हैं। अब चलिए हम इस एम्पलीफायर मशीन पर हम पावर लगाते हैं। तो एम्पलीफायर मशीन पर हमारी पावर आ चुकी है दोस्तों। चलिए हम चेक करके देखते हैं। साउंड को हम चला के दिखाते हैं दोस्तों। तो बिल्कुल ये साउंड पूरी अच्छी तरह से निकल रही है। केवल ये प्रीसेट की ख़राबी थी दोस्तों। हम जैसे ही प्रीसेट को लगाएं दोस्तों और उसको प्रीसेट को हम जैसे ही मिला दिए दोस्तों, इस तरह से हम मिला के रखें, हमारी बिल्कुल सही साउंड दे रही है। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप सभी को अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को भी एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप सभी के बीच हम ऐसे ही कंटेंट वाले वीडियो रोज़ लाते रहेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नए ऐसे ही टॉपिक लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।